भाई मैं सुबह से परेशान हो चुका हूँ, मैं क्या बताऊँ? बताऊँ क्या? सुनो एक बार बात सुनना इसकी। सुबह से बज रहा है भाई, मैं यहाँ काम करता हूँ, आप देख सकते हो सारा ये। मैं यहाँ यहाँ पे मैं काम करता हूँ, मैं एज अकाउंटेंट हूँ यहाँ पे। बट सुबह से ये बीपी बज रहा है, मेरा दिमाग खराब हो गया है ये। अब बताओ क्या करूँ मैं?